हेलो दोस्तों। तो क्या आप भी मेरी तरह प्लांट लवर हो? तो आप समझ सकते हो जब विंटर्स आती हैं और हमारे पास सारे समर प्लांट्स होते हैं, डोरमेंसी का पीरियड आने वाला होता है, तो कितनी बोरिंग सी हो जाती है प्लांट लवर की लाइफ। आप देख सकते हैं ये कैसा सा हो गया है, लीव्स इसमें गायब हो गई हैं, कोई फ्लावरिंग नहीं आ रही है। और मेरा एलमेंडा जो कि मेरा फेवरेट प्लांट है, इसकी देखिए कितनी सारी पत्तियाँ येलो हो गई हैं और ये येलो होके अब सब गिर जाएंगी और सारी डंडी डंडी बचेंगी खाली, बस सारी गिर जाएंगी। कितना बोरिंग सा लग रहा है ना। कुछ अपडेट करने के लिए नहीं है, कुछ शूट करने के लिए नहीं है, बस ये खाली डंडियाँ, येलो लीव्स एंड ऑल। हाउ बोरिंग।